अस्सलाम दोस्तों, मैं मोहम्मद राशिद बात कर रहा हूँ डेरा गाजी खान से। उम्मीद करता हूँ सभी दोस्त ठीक होंगे। पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, क्योंकि रोज़ की मज़ीद अच्छी वीडियो अभी हमको मिलती रहेंगी। ये माशाल्लाह कुल टोटल 27 मुंदरे खड़े हुए हैं फोर सेल मोहम्मद राशिद गोट फर्म डेरा गाजी खान, और बहुत ही प्यारी चीज़ें खड़ी हुई हैं माशाल्लाह सारी बिल्कुल ओरिजिनल। और ये आप चीज़ें चेक करें, इनकी क्वालिटी चेक करें माशाल्लाह बहुत अच्छी क्वालिटी है, टॉप क्लास क्वालिटी के खड़े हैं माशाल्लाह सारे फोर सेल हैं, जिस पे जाएंगे 27 नागे 26,000 के हिसाब से माशाल्लाह खूबसूरत चीज़ें बिल्कुल बहुत ही अच्छी चीज़ें, अच्छी हाइट में लंबाई लेंथ बिल्कुल ओके माशाल्लाह। वज़नी है सारे, कोई 40 किलो का है, कोई 45 का है, कोई 40-45 किलो ज़्यादातर। और ये इसमें ये 50 के वाले भी हैं, ये देखें माशाल्लाह खूबसूरत चीज़ें बिल्कुल बहुत ही अच्छी हाइट है, लंबाई लेंथ बिल्कुल ओके माशाल्लाह। जिस पे जाएंगे 27 के 27 इंशाल्लाह रब्ता करेगा, फोर सेल इंशाल्लाह मिल जाएंगे उससे। बहुत ही प्यारी चीज़ें माशाल्लाह, अच्छी हाइट है, लंबाई लेंथ बिल्कुल ओके माशाल्लाह सबकी। और ये चीज़ें चेक करें, बहुत ही अच्छी चीज़ें, टॉप क्लास क्वालिटी माशाल्लाह खूबसूरत चीज़ें बिल्कुल। और भी काफ़ी सारे खड़े हुए हैं, और दो यहाँ पे खड़े हैं वो भी दिखाता हूँ। अभी ये टोटल खड़े हुए हैं, कितने सारे 18 यहाँ पे खड़े हैं माशाल्लाह। बहुत ही अच्छी हाइट है, लंबाई लेंथ माशाल्लाह 18 की बिल्कुल ओके खूबसूरत चीज़ें बिल्कुल। एक से बढ़कर एक चीज़ होगी, नायाब हीरे माशाल्लाह सारे बिल्कुल। ये देखें इनकी क्वालिटी आप चेक करें, टॉप क्लास क्वालिटी की माशाल्लाह खूबसूरत चीज़ें बिल्कुल। बहुत अच्छी हाइट है, लंबाई लेंथ बिल्कुल ओके। ये देखें माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत चीज़ें। ये भी 26,000 के हिसाब से इंशाल्लाह मिल जाएंगे आपको, 18 मुद्रे। बहुत ही अच्छी हाइट है, ये देखें हाइट लंबाई लेंथ बिल्कुल ओके होगी माशाल्लाह। बहुत ही प्यारी चीज़ें सारी खूबसूरत चीज़ें बिल्कुल माशाल्लाह, बहुत ही प्यारी चीज़ें। ये टोटल है 18।